मैंने काफ़ी ज़्यादा हॉरर स्टोरी पे बात की है, हॉरर इंसिडेंटों पे बात की है, लेकिन बहुत कम ऐसे इंसिडेंट मिले हैं जो कि दिन में होते हैं। उनमें से सबसे डरावना इंसिडेंट मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। होता क्या है, एक लड़का घर में अकेला था। दिन उसे कुछ किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आने लगती है। जैसे वो बेडरूम में जाता है, वहाँ लगी टीवी के पास उसे कुछ दिखाई देता है। देन जब वो वहाँ जाता है, तो जितना डरावना उसके साथ होता है, वो आप वीडियो में देखो। Niño,